सब्सक्राइब कीजिए यूपीएचआर ट्रैक्टर टोचन को और बेल के आइकन को दबाइए लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। स्वागत है जैसे हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छा होगा। मैं थार ने जो है परली साइड खड़ी करता है और फिर कवर लगा देंगे। अपनी वो गाड़ी हमने ले गई जानी है। इस साइड हम आज जो उसमें गेहूँ है अपने इस टैंकी में डालने हैं। ट्रैक्टर ने लगा बाहर निकाल दें। देखिए भाई कुछ कटा डालता है पर ले मंडी पर आन दे करते कटाई देखना थार में आ जाएंगे आराम का हुआ है। मानो 61 नंबर आन दे। पानी पीना की छेड़ू भाई इसमें पानी पीने पर आराम कर 61 नंबर। ये देख लो भाई पोज तेरी पोज 61 नंबर टर्बो। लो भाई चलने तो पहला तरीके पंचर हो रही है। आज तो हो लिया काम मेरे लगा इन प्रधान वो सोच रहे उसमें देख बिजली है के और गाड़ी में मारा तो सोना करता हो। ठीक है आई नन्नी पहला शरीफ कर लो भाई देख किसका काम चल गया जुगाड़ था उठ गया टायर तो सही जुगाड़ है तो लेना पड़ा मैंने गाड़ी में घेर लो लिया करना गाड़ी में जो है इमरजेंसी में नहीं अपना देखा जाओ खोखे में रहा तो नकड़ी मिलता भी नहीं। लो भाई ओ भाई पाप बन रहे बरेली आए हैं बाईसाइकिल पे इतनी गर्मी बरेली का चलो घर पड़ेगा इस साइड को चाल करना और मान के गाड़ी पंचर लगवा देना है बस घर जाएगा। ठीक है 5 मिनट मान है पंचर लगवा कर लग रहे। चलो भाई रुकिए मैं फोटो दिखाऊंगा आपको। पंचर लगवा ले एक बार। लो भाई जाने लग रहे संभाल का और 2 भाई आए थे हमारे पास। अब कितना था बरेली था। लो भाई एक बार पंप ले ले एजेंसी में और अब पिस्ता बादाम निकाल लूं। पिस्ता बादाम काजू किशमिश ये आगे बताओ। अरे ये पिस्ता और काट दो पिस्ता ये हाय हाय बाकी और तो बाद में लगेगा लो कर दो। ट्रैक्टर की कर दूं मैं ले लूंगा 10 गिव कर दूंगा रियल गिव मैं हर बस स्टैंड पे खड़े होकर 10 मिलियन कर दो। बस स्टैंड पे खड़े होकर सब पे फॉलो करवाऊं 10 मिलियन करो भाई ट्रैक्टर के वे। लो भाई अपना ट्रैक्टर जो खुल रहा है अब लंच हो रहा थोड़ी देर बाद लंच अपना कर करना है फिर लग जाएंगे इस पे और फिर उसके बाद काम स्टार्ट हो जाएगा लग जाएगा अपना जो इसके अंदर काम हो जाएगा। इतना हम चलते हैं भाई रवि आ रहा इस पर दुकान पर जाओ न्यू सिस्टम तैयार हुआ हम वहाँ पर चलते हैं रवि की कॉल आ ली वहाँ पर जाकर रवि भाई के साथ मिलवाते हैं असली रवि था और बैठते हैं थोड़ी बहुत देर में आ जाएंगे। इतना काम ही हम लगे पाऊंगे और काम स्टार्ट करते हैं फिर दिखाते हैं सभी वीडियो में क्या काम हो रहा है और कौन सा टिक्का लगवा कर लेकर आए। लो भाई पहुंच गए जसू भाई की दुकान पे एकदम सरप्राइज। बढ़िया और भाई ठीक है भाई रवि महिंद्रा लेकर आ रहे ठीक है ले आओ ले आइयो फिर हम बाद में कोई नहीं वो टायर जरूर लेकर आइयो टेबल बनाऊंगा मैं उसकी किसी ने नहीं बनाया आज तक 600 नंबर की टेबल मतलब 2 लाख की टेबल है 1 लाख की एक टायर नहीं 1 लाख की एक टेबल बनाऊंगा। सामने बैठे 4 भाई नमकीन रेड बुल चल लगी खेत में किला खाली छोड़ दिया तो बड़ा खेत में फार्म से बनाएगा तुमने खेत में फार्म बनाओगे
है नहीं मतलब खाने पीने के वैसे उसमें बैठे रहना सामने है अपना ये जरा अपना काम निपटाया सारा 2 घड़ी से बैठा। ठीक है मेरा पहुंच लो भाई फिटिंग करने लग रहे जोड़ तो दिया। कितना टाइम और लग जाए मिस्त्री इसमें 1 घंटा 1 घंटे में दे दो भाई 1 घंटे में जगह लैंड मेरे लिए पंप भी फिट कर दिया। चलो छोड़ नहीं तो मन बैठ के इस पे आज देखिए तो धुआं धुआं इस घर भी धुआं धुआं कर दूंगा सब धुआं कर दूंगा। खाने वाले बिठा के ले जाएंगे मैं धुआं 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 तो मेरा करेंगे। क्या कर रहा है तो यू थोड़ी देर और वेट करते हैं भाई। पंप लग गया और फिटिंग चल रही नीचे से और पूरी लगाना न करे फिर देखते हैं बाहर निकाल का भी। स्पेटर बहुत छोटी है तो धूम मजा दिखाओगा। और 61 नंबर वो जो अपनी गाड़ी में रखी है वो 2 दिन बाद घर पर लगाऊंगा। पहले थोड़ा इसमें चला के देखेंगे असली पावर तो 61 नंबर में दिखाऊंगा अपनी यूटर पर भी तो बड़ी चौकी नहीं पंप में काम हो गया अभी छोटी में चला के देख लेंगे। और सुना दे प्रधान लो भाई जो जो काम था वो हमने करवा लिया और अब लेकर चलते हैं घर। दम दिख रहा अभी तई क्या गिर दिया लो भाई एक बार एजेंसी से बाहर देखने ट्राई करते हैं। वाह मेरे शेर वाह काजू बादाम काम कर रहे हैं भाई। कर ली पावर थोड़ा साल का भी रहा हुआ आइयो देर में कितना है चक्कर और ओवर फिर इसका का हां 5000 चक्कर ये उसका 250 तक रहते पूरे अपन 250 पकड़ेगा इसका और ना मशीन छोड़ आए हैं छोड़ कर ले देखिए ट्राई करके
भाई, सारे कपड़े गंदे कर दिए भाई। लो भाई टेस्टिंग लेके देख रहे थे ब्रेक पे, बाकी से टाइमिंग जो है सेट वो खेत में ही होगी जब आरो चलाओगे, और कल या परसों ना आरो चलाओगे हम ट्रैक्टर पे। जब पता लगा भाई टोटलिंग के बराबर में चला के देखेंगे, सोनू को बुला लेंगे, सोनू फिर और ले आओगा, नहीं तो भाई अपना दोनों ट्रैक्टर चला के देख लेंगे, पता लग जाएगा। अब इसकी थोड़ी वॉशिंग करवा के और लेके चलते हैं घर पे। लो भाई ज्यादा और यार इसमें ज्यादा पानी हो गया, ज्यादा दिक्कत आ रही, खड्डी मारा है। लो भाई चलते हैं ट्रैक्टर को घर पर लेकर ना, और पानी थोड़ा थोड़ा कम कर दिया, खड्डी लगा थी भाई इसमें, ज्यादा 8 टायर और थे, पंप का काम करा लिया, कल आरो चला कर देखेंगे, उसके बाद थोड़ी टाइमिंग की सेटिंग होगी। ठीक है भाई, है कपिल ये बताते हैं क्या रिस्पॉन्सर है भाई, चला रहे हैं मजाक हो गया। हाँ 20 जा करवाऊँ कोई से पाए, एक 20 लेकर आई टायर की, टायर वाले पुरानी पड़े पंचर वाले कोई। हाँ चला भाई कटा नहीं लेकर जाओ रे वो। कर ले यार, नीचे दे दूंगा, मर जाएंगे, मर जाएंगे।